क्या हो रहा है अरुण भाई? भैया मुझे तो खराशी हो रही है, खांसी न डट रही है 4-5 दिन से। दवाई न ली? भैया डॉक्टर की दुकान बंद हो गई है। आप उसके घर को चल रहे आओ। चल भैया आओ। अरे मेरे बालक तो मर गए साले। अल्लाह तेरा भला करे। भाई साहब डॉक्टर साहब कहाँ? हेलो। क्या तबीयत खराब है, दवाई लेनी है। हूं ना। होना चाहिए डॉक्टर साहब, बताओ। अरे भाई बोल तो रहा हूँ, डॉक्टर हूं ना। दूसरे देख, मुझे नहीं कहता ना भाई, हमें ले दवाई।